अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक एक नए वीडियो के साथ। माशाल्लाह आप देख सकते हैं हमारे जो परिंदे हैं उन सब को हमने बाहर निकाल रखा है, क्योंकि आज ईद का तीसरा दिन है। आज गर्मी की शिद्दत बहुत ज़्यादा थी, तो इस वजह से पूरे सेन के अंदर हमने पानी का छिड़काव किया। उसके बाद मुर्गियों को अच्छे तरीके से केज के अंदर हमने छिड़काव किया, ताकि मुर्गियाँ परिंदे सब एक बार थोड़े थोड़े गीले हो जाएं, ताकि बाहर आएं और अपने पर वगैरह मारें और अपनी खुराक को एंजॉय करें। तो मेरे ख्याल में तकरीबन कोई 15 से 20 मिनट हमें हुए हैं इनको बाहर निकाला। पहले पानी मारा, उसके बाद बाहर निकाला। तो आप देख सकते हैं कोई भी परिंदा हमारा ऐसा नहीं है जो अभी उसके पर थोड़े से भीगे हों या जिसके ऊपर थोड़ा सा पानी नज़र आ रहा हो। कुछ भी नहीं है, इतनी शिद्दत है गर्मी की, सब परिंदे बिल्कुल खुश्क हो चुके हैं। तो इसलिए आप लोग भी अपने परिंदों को इसी तरीके से अपने केजों से बाहर निकाल दें, ताकि वो अपनी मर्ज़ी से अपनी ज़िंदगी का गुज़र बसर करें। क्योंकि केज के अंदर परिंदों को बंद करने से उनके लिए बहुत ही जो ना शिद्दत है गर्मी की, उनके लिए सुकून नहीं है। अपनी मर्ज़ी का पानी और खुराक उनको नहीं मिल रही, तो इस वजह से आप अपने परिंदों को फौरी तौर पर वहाँ से ना निकाल दें, ताकि वो अपनी मर्ज़ी से बाहर जो है ना एडजस्ट रहें, अपने आप को सुकून में रखें। तो माशाल्लाह ये देख सकते हैं हमारा असील का पेयर है, माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है। इसकी 2 फीमेल हमारे पास बच्चों के ऊपर है, और एक जो है ना वो पानी पी रही है आपके सामने, और एक दूसरी भी इधर ही है, थोड़ी सी लाल और वाइट कलर में है। तो बाकी माशाल्लाह कबूतर देखें, हमारे कबूतर भी बड़े बेहतरीन हैं। सारे कबूतर हमारे एक्टिव हैं। मैं ज़्यादातर इनके अंडे जो है ना अभी उठा देता हूँ। इनके अंडे हमें बच्चे ज़्यादा नहीं चाहिए, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। पहली बात तो ये 2 अंडों में से 1 अंडा ख़राब हो जाता है, और गर्मी की वजह से एक बच्चा जो निकलता है वो भी एक्सपायर हो जाता है। ये बहुत सारा जो है ना इस तरीके से नुकसान हो रहा है गर्मी की वजह से। आपके सामने ये देखें फ़ैन भी लगा हुआ है इसके अंदर परिंदों के लिए, ये सिर्फ क्योंकि पूरे सेन में पानी छिड़का करके फ़ैन लगा दिया, ताकि सारे परिंदे जो है ना वह फ़ैन के सामने रहते हैं हवा के ऊपर, और आराम से ठंडी जगह पर बैठते हैं। तो इस तरीके से अपने परिंदों के ऊपर थोड़ा एहतियात करें, और इनके खाने पीने की जो अशिया हैं उनकी थोड़ी गौर किया जाए उनके ऊपर, कि सबसे ज़्यादा इनको सब्ज़ चारा दिया जाए। जो सब्ज़ घास है बाहर से ताज़ा घास काट कर दें, वेजिटेबल काट कर इनको अपने को दें परिंदों को, और पानी के अंदर कुछ मशरूबात जो है ना वो मिक्स करके दें, ताकि इनमें गर्मी की शिद्दत जो है ना वो कम हो सके। तो इसी तरीके से हम वीडियो को आप लोगों ने अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करना है, जो भी इस तरीके से काम करना चाहते हैं या जिन्होंने काम का स्टार्ट किया हुआ है, उनको पता चल सके कि परिंदों की खुराक और इनका रहन सहन को वो क्या करना चाहिए। तो वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा।